एक दिन बंदर मीकू को जंगल में एक चमकता हुआ कप मिला। उसने सूंघा तो लगा, वाह, ये तो चाय वाला कप है। वो कप लेकर हर जानवर के पास गया, बोला, चाय पियो, दिमाग खोले, दम भी हिले। हाथी बोला, मगर कप तो खाली है। मीकू ने आंख मारी, बोला, अरे बाबू, चाय नहीं, ये तो स्टाइल है। फिर वो खाली कप लेकर पूज देने लगा जैसे रॉयल फैमिली हो, कभी नाक उठा के, कभी उंगली सीधी करके। सब जानवर हंसने लगे। और तुम भी हंसे हो ना, तो फिर सब्सक्राइब करना मत भूलना।